तो हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज का मिनी ब्लॉग में आप लोग को बहुत बहुत स्वागत है। अभी बज रहे हैं शाम के 5:56 और ये लोग अभी सब सो रही थी। शाम का नाश्ता हो चुका है और ये ऊपर चढ़ गया। पुक्कू पुक्कू, क्या कर रहा है ऊपर तुम? नीचे सो जाओ। है लोग माँ बेटी अपना सोई हुई है सोफा में।